Hello everyone, very welcome to the answer writing template series. And I know that it's been 2 weeks since we have not done this thing, and last time also I had informed everybody that there was some problem with the studio. Okay, plus the season of festivities also ensured that I was not able to take the lectures, neither I was able to make any video to help you. But now things are in perspective and we'll be doing it continuously so that you can learn the art of answer writing. Okay, and a lot of students were asking about Indian polity, whether it is possible to write the answers of Indian polity and constitution with the help of the templates. My answer is yes. Okay, probably it is one of the most easiest sections, because most of the time you focus on the statements and you do not focus on the crux of the demand of questions, so you get confused ki the questions are tough. Okay, but I'll help you to understand ki how the questions related to Indian and polity are actually easier to tame. ठीक है, बाकी क्वेश्चंस के पर्सपेक्टिव में ये और आसान है. जैसे कि आपने साइंस एंड टेक्नोलॉजी का देखा था, ओके, कि एक ही टाइप के क्वेश्चन आते हैं, दैट यू कैन फिगर आउट. इफ यू लुक एट द क्वेश्चंस ऑफ इंडियन पॉलिटी माइन्यूटली, यू लर्न दैट यहां भी वही कहानी है. ठीक है, अभी बहुत सारे लोग ऐसे होंगे कि वो बोलेंगे ऐसा कैसे है, समबडी द क्वेश्चन इज ऑन कैग, समबडी इज द क्वेश्चन इज ऑन मे बी कैबिनेट, सम टाइम्स द क्वेश्चन इज ऑन फाइनेंस कमीशन. ओके, सम ऑफ द क्वेश्चन आर ऑफ फंडामेंटल राइट्स, फंडामेंटल ड्यूटीज. तो ये सारे अलग अलग क्वेश्चन हो गए, ये सारी चीजें अलग अलग हैं. ठीक है, बट यू हैव टू रिमेंबर दैट मोस्ट ऑफ दीज थिंग्स हैव इट्स सोर्स इन आर कॉन्स्टिट्यूशन. जब हम इंडियन पॉलिटी एंड कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं, तो यू हैव टू अंडरस्टैंड दैट इंडियन पॉलिटी रिवॉल्व्स अराउंड द कॉन्स्टिट्यूशन एंड द प्रोविजंस दैट आर रिटन इन द कॉन्स्टिट्यूशन हैव मेड श्योर दैट वी कैन मेक थिंग्स pretty much clear to what we have to expect from in the mains exam. ठीक है, तो ये चीजें actually आसान है. Indian polity की अगर questions को लेके मैं देखता हूं, तो आपको पता चलेगा कि ये in fact दूसरे segment से ज्यादा आसान है तैयार करना. It is more easy to prepare this part because most of the times if you look at the question, I'll take some questions as well. ठीक है, आज मैं कुछ questions भी आपको दिखाऊंगा कि जो मैं कह रहा हूं वो सही कैसे है. ओके, so let me come to this thing. Okay, answer writing template on Indian polity. So you can talk about the questions. If you look at the whole history of the questions of UPSC, you'll see that the questions are mostly on some of the offices or office bearers post. ठीक है, ये इसके ऊपर question आए हुए हैं, या फिर आप देखते हैं these are related to some institutions. Okay, it can be related to some rights, it can be related to law, okay, it can be related to maybe duties, jo bhi aapke syllabus mein diya hai Indian polity and constitution mein. Theek hai, the questions abhi dekhne wale hain, we'll see the questions now only and you'll see ki कितना आसान था, हमने सोचा क्यों नहीं इस डायरेक्शन में. ओके, सो इट कैन बी एनी अदर प्रोविजंस एज वेल. ठीक है, तो बहुत इसकी लिस्ट बहुत लंबी है, बट आई टेक क्वेश्चंस एंड यू विल अंडरस्टैंड कि हाउ इजी इट इज. ओके, नाउ इफ यू लुक एट द ओल्ड क्वेश्चंस, एनी क्वेश्चन यू विल पिक अबाउट एनी ऑफ दीज. ठीक है, वो कंटेम्प्रेरी हो या स्टैटिक हो, इट कैन बी द स्टैटिक क्वेश्चन, इट कैन बी द कंटेम्प्रेरी वन. ओके, about office, institution, right, law, duties, provisions, etc. I'm talking about everything. There is only three type of questions. Okay, there are only three things that the question always demands. Agar aap ye samajh jate hain, to you'll see that the questions were always easy. Second paper pe jhoot moot ka aap dar jate the. Okay, so let me help you with this ki wo aspect kya hai. Now if I talk about some general nature of the questions, ठीक है, सभी आपको बताते हैं कि कोई भी question हो उसका nature क्या होता है, what, why, how, okay,
इन्हीं तीन एस्पेक्ट्स पे आपके मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस इन्हीं के अराउंड घूमते हैं, वो किसी भी सब्जेक्ट के हों. ओके, बट टेम्पलेट्स में वॉट वी आर ट्राइंग टू डू, वी आर ट्राइंग टू मेक इट मोर इजियर, बिकॉज सिंपली थ्रोइंग वॉट वाई हाउ कन्फ्यूजेज अस. ठीक है, एज ए स्टूडेंट आई वॉज ऑल्सो कन्फ्यूज, ये है क्या, वॉट वाई हाउ का मतलब क्या है. एंड दिस इज द रीजन दैट आई केम विद सर्टन टेम्पलेट्स विच कैन हेल्प यू कनेक्ट विद द थिंग दैट हैज बीन आस्क्ड इन पास्ट. ओके, तो इसकी अगर मैं बात करता हूं तो एनी इंस्टीट्यूशन, एनी ऑफिस, एनी लॉ, जो क्वेश्चन मैंने कहा कि क्वेश्चंस जो यूपीएससी में आए हैं, ठीक है, द क्वेश्चंस दैट हैज बीन आस्क्ड इन यूपीएससी, दे सिंपली हैव थ्री टाइप ऑफ डिमांड्स. ओके, एंड यू कैन चेक इट योर सेल्फ. अभी भी मैं क्वेश्चन दिखाने वाला हूं, आप खुद भी चेक करेंगे, आपको यही समझ में आएगा. ओके, फर्स्ट थिंग इज दैट द टॉपिक अबाउट विच यू आर रीडिंग, बी इट फंडामेंटल राइट, मे बी सम लॉ, प्रेसिडेंट ऑफिस, ओके, वाइस प्रेसिडेंट, स्पीकर, किसी के बारे में भी हो, सम कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी, ठीक है, वुमेन्स कमीशन, नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज भी, स्टेचुटरी बॉडीज बेसिकली. ओके, सो यू विल सी दैट द क्वेश्चंस आर रिलेटेड टू द रोल, उसका रोल क्या है. ओके, why it was formed in the first place, agar wo provision hai to hai kyun. Now it is very easy to come with certain work in all of these, theek hai, some of the roles are common and this is going to be the head of your templates, jo main abhi bataunga aapko, theek hai, ki kya kya heads hone wale hain. We'll see that ki role mein common points kya hain jo aap sab mein likh sakte hain, that is the template. Okay, aur kuch current se add kar denge, you are having the answer. Next thing that they usually ask is इंपैक्ट. अगर आपने कोई इंस्टीट्यूशन बनाया है, लॉ बनाया है, ओके, कोई ऑफिस बनाया है, तो उसका इंपैक्ट है, ठीक है, कोई राइट दी है, तो देयर इज अ इंपैक्ट. सो मोस्टली द इंपैक्ट कैन बी पॉजिटिव. अभी फाइनेंस कमीशन बनाया है तो स्टेट्स को क्या फायदा हुआ. ओके, एंड समटाइम्स द इंपैक्ट्स आर निगेटिव. ठीक है, कि ह्यूमन राइट्स कमीशन बना दिया आपने तो क्या है, उससे कहीं नुकसान भी हो रहा है, सम इंस्टीट्यूशंस के पावर को क्या है, वो इंक्रोच भी करता है, तो दैट काइंड ऑफ थिंग. ओके, सो इंपैक्ट पे क्वेश्चन आ रहा है, एंड अगेन दे आर लाइक कॉमन, लाइक आई सेड सम कॉमन हेड्स विच कैन हेल्प यू राइट द आंसर्स. ओके, फ्यू ऑफ देम दैट आई एम गोइंग टू गिव यू, और आप किसी पे भी अप्लाई करेंगे एनी ऑफ द क्वेश्चन, इट विल वर्क. एंड वन मोर थिंग दैट हैज ऑलवेज बीन द फोकस इज लिमिटेशंस. ओके, और एनी ऑफ द लॉ ऑफिस कुछ भी है, उसकी एक लिमिटेशन है. ओके, बेस्ड ऑन द इंटरप्रिटेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन देर इज अ लिमिटेशन, बेस्ड ऑन सम ऑफ द प्रैक्टिकल थिंग्स दैट आर हैपनिंग देर इज अ लिमिटेशन. ओके, तो सिर्फ तीन एस्पेक्ट को अगर आप समझ जाते हैं, किसी भी टॉपिक को जो आप पॉलिटी में पढ़ रहे हैं, रोल, इंपैक्ट एंड लिमिटेशन, you'll be able to write answer. So whenever you are preparing Indian polity and constitution for mains, you just have to prepare these three things and you'll see that you'll be able to write all the questions with ease. Plus what I'm gonna do, ye aapko main common points de dunga jo sab mein fit hote hain, so you'll be able to write anyhow. The only thing which is expected from you is that you'll practice more. Okay, सो लेट मी फर्स्ट हेल्प यू कि ये सही जो यहां मैंने लिख दिया है ये सच है कि नहीं. ओके, तो ये हमें पता कैसे चलेगा कि ये सच है कि नहीं. सच में रोल, लिमिटेशन, इंपैक्ट तक ही है लिमिटेड. सो लेट मी हेल्प यू विद दिस. ओके, सो आई एम गोइंग टू शो यू कि या हाउ इट इज. सो दे आर सम क्वेश्चंस दैट यू कैन सी ऑन द बोर्ड. ठीक है, यहां दिखाई दे रहे हैं. अब देखिए पहला क्वेश्चन, सम ऑफ द क्वेश्चंस आई विल रीड एंड आई विल हेल्प यू टू अंडरस्टैंड कि वेदर जो मैं बात कर रहा था वो सही है कि नहीं. ओके, रैंडमली लेट्स पिक. फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाउ द रिकमेंडेशंस ऑफ द 14th फाइनेंस कमीशन ऑफ इंडिया इनेबल्ड द स्टेट्स. ओके, और मैंने क्या कहा, तीन टाइप के क्वेश्चन है. टाइप क्या क्या कहा था मैंने, दैट रोल बेस्ड क्वेश्चंस आ दिया, इंपैक्ट, पॉजिटिव नेगेटिव एंड लिमिटेशन पे क्वेश्चंस आते हैं. ओके, सो दीज आर सम ऑफ द रीसेंट क्वेश्चंस.
आई थिंक इट इज ऑफ 2021, यहां लिखा भी है, ठीक है। सो लेट अस सी, सो हाउ हैव द रिकमेंडेशंस ऑफ द 14th फाइनेंस कमीशन ऑफ इंडिया इनेबल्ड द स्टेट्स टू इंप्रूव देयर फिस्कल पोजीशन, ठीक है। तो रिकमेंडेशन देती है फाइनेंस कमीशन, ओके। सो दैट इज रोल वाला पार्ट तो यहां बता दिया गया है, ओके। रोल जो है वो इन्होंने स्टेटमेंट दिया है, वन ऑफ द रोल्स दैट इट गिव्स रिकमेंडेशंस, ओके। नाउ द क्वेश्चन इज रिलेटेड टू द इंपैक्ट, ठीक है। फिजिकल पोजीशन इंप्रूव हुआ है या नहीं हुआ है, ओके। एनी इंस्टीट्यूशन व्हेन फॉर्मड इट डज समथिंग, इट हैज एन इंपैक्ट, ठीक है। तो उसी पे है, एंड दिस इज समथिंग, द इंपैक्ट इज समथिंग विच हैपेंड इन 1960s, दैट हैपेंड इन 2000, दैट हैपेंड इन 2022। अगर कभी भी कोई भी ऑर्गेनाइजेशन काम करती है तो कुछ ना कुछ इंपैक्ट हो ही रहा है, ओके। सो रोल इंपैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है। नाउ लेट मी टेक अनदर क्वेश्चन। सो नाउ लेट अस सी दिस क्वेश्चन, ह्यूमन राइट्स कमीशन, ओके, हैव कंट्रीब्यूटेड इमेंसली टू द प्रोटेक्शन ऑफ ह्यूमन राइट्स इन इंडिया, येट दे हैव फेल्ड टू असर्ट देमसेल्व्स, ठीक है। फेल्ड क्या बता रहा है, लिमिटेशन बता रहा है। ह्यूमन राइट्स कमीशन कंट्रीब्यूटेड इमेंसली ह्यूमन राइट्स प्रोटेक्शन में, दैट इज द रोल, उसका रोल है ये, ओके। एंड नाउ व्हाट यू हैव टू डू, प्रैक्टिकल लिमिटेशंस, ठीक है। ये क्वेश्चन में अपने आप ही इन्होंने फिर से मेंशन कर दिया है लिमिटेशन, ओके। ये बहुत डायरेक्ट हो गया क्वेश्चन दोनों ही। तो रोल इंपैक्ट और लिमिटेशन, आइदर दे आर टेलिंग द रोल, जैसे पिछले में भी वो क्या है, पहले रोल बता देंगे या लिमिटेशन बता देंगे और इंपैक्ट बता देंगे, आपको उसके बेसिस पे लिखना है, ओके। एंड अगेन आई सेड सेम हेड्स, आई विल शो यू बोथ द क्वेश्चंस, दो दे लुक डिफरेंट, सेम हेड्स जो मैं दूंगा उससे आप कैसे लिख सकते हैं दोनों को, आई विल टेल यू, ओके। दोज आर द हेड्स, द फैक्ट्स दैट यू आर बी यूजिंग ऑफकोर्स आर गोइंग टू बी समथिंग डिफरेंट दैट यू प्रिपेयर ड्यूरिंग प्रीलिम्स, एनी हाउ प्रीलिम्स में वो टॉपिक आप ऐसे भी प्रिपेयर कर लेते हैं, बट हेड्स कॉमन होंगे, वो मैं आई विल शो यू बाय टेकिंग सम ऑफ द क्वेश्चंस ओनली, ठीक है। सम ऑफ द इंस्टीट्यूशंस, सम लॉ, मैं सब में दिखाऊंगा कि सेम हेड फिट कैसे होता है, ओके। नाउ लेट्स लुक एट दिस मे बी 2020 पेपर। नाउ देयर इज अ नीड फॉर सिंप्लीफिकेशन ऑफ द प्रोसीजर फॉर डिसक्वालिफिकेशन ऑफ द पर्सन फाउंड गिल्टी ऑफ करप्ट प्रैक्टिसेस, ओके। रिप्रेजेंटेशन ऑफ द पीपल एक्ट की बात कर रहा है ये, ओके। एंड नीड ऑफ सिंप्लीफिकेशन क्यों कह रहा है ये, बिकॉज इट इज टॉकिंग अबाउट द करप्ट प्रैक्टिसेस, यानी क्या है, देयर इज लिमिटेशन इन दिस एक्ट, ठीक है। अब हम एक्ट के बारे में बात कर रहे हैं, अगेन द क्वेश्चन इज टॉकिंग अबाउट द लिमिटेशन, ओके। अगेन द डिमांड ऑफ क्वेश्चन इज जो तीन में से मैंने कहा था, so it is talking about limitation because procedure is not able to fulfill the things which was expected, mane role jo uska tha wo fulfill nahi ho pa raha hai, okay, so it is not able to do the thing for which this act was made, to ye limitation ki hi baat kar raha hai, okay. Now again same nature ho gaya question ka, okay. Now लेट मी टेक अनदर क्वेश्चन, राज्यसभा वंस स्पीकर, ठीक है। अब ऑफिस की बात कर रहा था मैं, सो एक्ट का हमने देखा, नाउ लेट अस टेक सम ऑफिस। सो वंस ए स्पीकर ऑलवेज ए स्पीकर, ये स्टेटमेंट इन्होंने दिया है। डू यू थिंक दैट द प्रैक्टिस शुड बी अडॉप्टेड टू इंपैक्ट ऑब्जेक्टिविटी टू द ऑफिस ऑफ द स्पीकर ऑफ लोकसभा। अब ऑब्जेक्टिविटी इंपार्ट करनी है कह रहे हैं, बट वेन द इंस्टीट्यूशन वॉज मेड द प्रोविजन्स वेर लेड, ठीक है। जो रोल डिफाइन किया गया है वह ऑब्जेक्टिव है, ये तो बताया ही गया होगा, ओके। सो व्हेन यू रीड द रोल ऑफ दिस स्पीकर यू नो दैट दे आर सपोज टू बी ऑब्जेक्टिव, लेकिन क्या हो रहा है, आपसे पूछ रहा है कि प्रैक्टिस ऐसा एडॉप्ट करना होगा जिससे इट कैन इंपार्ट सम ऑब्जेक्टिविटी, यानी क्या है, देयर इज लिमिटेशन। अगेन द क्वेश्चन इज रिलेटेड टू limitation, first part of the question, okay. Now what could be the implication for the robust functioning of
पार्लियामेंट्री बिजनेस इन इंडिया. अब ऑब्जेक्टिव होगा तो आउटकम्स क्या होंगे, इंप्लीकेशंस, लाइक आई सेड, ठीक है, इंपैक्ट जो है पॉजिटिव और नेगेटिव इंपैक्ट, लाइक वी सेड दैट इज इंप्लीकेशन. सो लिमिटेशन इंपैक्ट अगेन, ओके, बिकॉज इट हैज फेल्ड टू फुलफिल द रोल ऑफ ऑब्जेक्टिविटी समहाउ. ठीक है, वी कैन से दैट इट हैज फेल्ड टू फुलफिल द रोल ऑफ ऑब्जेक्टिविटी. ओके, सो यू कैन सी दैट अगेन इन्हीं तीनों पे है ये क्वेश्चन भी. सो लेट अस टेक सम अदर क्वेश्चन मे बी. नाउ अब यहां पे आपका क्या है, क्वेश्चन है सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल विच वॉज एस्टेब्लिश्ड फॉर रिड्रेसल ऑफ ग्रीवांसेज. नाउ रोल की बात कर रहा है. सी कैट क्यों एस्टेब्लिश, द स्टेटमेंट इज टॉकिंग अबाउट कैट्स रोल. ओके, नाउ द सेकेंड पार्ट इज टेलिंग दैट नाउ इट इज एक्सरसाइजिंग इट्स पावर एज एन इंडिपेंडेंट जुडिशियल अथॉरिटी. ओके, सो विच वॉज मेंट, रोल क्या था इसका, रिड्रेसल ऑफ द ग्रीवांसेज एंड कंप्लेंट्स. बट आज क्या कर रहा है, इट इज वर्किंग एज एन इंडिपेंडेंट जुडिशियल अथॉरिटी. ओके, सो दिस इंस्टीट्यूशन वॉज मेड एंड देयर इज सम इंपैक्ट विच इज विजिबल. ठीक है, तो रोल और इंपैक्ट बेस्ड ही है क्वेश्चन. ओके, रोल का क्या है, कुछ इंपैक्ट है दैट दे हैव मेंशनड एंड यू हैव टू एनालाइज दैट. अगेन द सेम पॉइंट्स विल कम. ओके, इफ यू नो दैट व्हाई एन इंस्टीट्यूशन इज मेड, व्हाट इज इट्स रोल, व्हाट कैन बी द इंपैक्ट एंड व्हाट आर द लिमिटेशंस दैट इट फेस, अगेन आप इजीली लिख सकते हैं एनी ऑफ द इंस्टीट्यूशन. ओके, नाउ इफ विल मूव फॉरवर्ड, लेट मी टेक रिजर्वेशन ऑफ वुमेन. ठीक है, दिस इज सम प्रोविजन, लाइक आई सेड इंस्टीट्यूशन हो सकता है, प्रोविजन हो सकता है. सो लेट अस टेक दिस प्रोविजन विच इज रिजर्वेशन. ओके, सो द क्वेश्चन सेज दैट द रिजर्वेशन ऑफ द सीट्स फॉर वुमेन इन द इंस्टीट्यूशन ऑफ लोकल सेल्फ गवर्नमेंट. ओके, ये लोकल सेल्फ गवर्नमेंट की बात कर रहा है. नाउ लोकल सेल्फ गवर्नमेंट हैज ए रोल, इट सेज दैट इट हैज अ लिमिटेड इंपैक्ट. लिमिटेड इंपैक्ट का मतलब क्या है, अगेन इट इज टॉकिंग अबाउट लिमिटेशन. And this is institution. Okay, so patriarchal character still exists. अभी provision आपने बनाया woman empowerment का, but it is more or less still patriarchal. यानी क्या है, you have to talk about the limitations that it had, it has. Role क्या था और impact क्या हुआ. Okay, again this is confined to role, impact, limitation. Okay, and all of them look very different prima facie, but I can tell you if you'll prepare only these three things for each and every topic that is mentioned in your syllabus, that anyhow you have to do for clearing the prelims, aap easily likh sakte hain. Okay, now again attorney general ke bare mein ek question hai, aur ye ab dekhiye, this is a very plain statement. यहां क्या है, सब कुछ पूछ लिया है. द अटॉर्नी जनरल इज द चीफ लीगल एडवाइजर, रोल दे दिया है, एंड लॉयर ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. यू हैव टू डिस्कस, सो यू नीड टू डिस्कस अबाउट द रोल, यू विल टॉक अबाउट द इंपैक्ट, यू विल टॉक अबाउट द लिमिटेशंस. ओके, बिकॉज यू हैव टू डिस्कस ए प्लेन स्टेटमेंट अबाउट अटॉर्नी जनरल दैट यू आर सपोज टू डिस्कस. तो आप डिस्कस क्या करेंगे, रोल के बारे में बात करेंगे, उसका इंपैक्ट क्या पड़ा है आने के बाद, प्लस लिमिटेशंस क्या है. ओके, सो यू कैन सी दैट इफ आई गो फॉरवर्ड. ओके, I don't think it will be very clearly visible to you, the questions. But अगर आप इनको भी देखते हैं, ठीक है, so financial emergency, the question is related to financial emergency. Okay, so it is asking what consequences follow when financial emergency is declared. Again it is talking about impact. Okay, and office of the president can do this thing. So, रोल किसका है, प्रेसिडेंट का है. इंपैक्ट क्या हो रहा है, इस पर क्वेश्चन है. सो इफ विल गो थ्रू एनी ऑफ द क्वेश्चन, ठीक है, ये पुराने क्वेश्चन जो पूछे गए वही हैं, एंड देयर इज नो एंड टू इट. यू विल रीड ईच एंड एवरी क्वेश्चन, यू विल ऑलवेज डिस्कवर. ओके,
You'll always discover that the only thing that UPSC has been asking for a very long time is related to role, impact, and limitation. Okay? So if you have certain common heads for role, impact, and limitation, you can easily deal with more than 12-13 questions. Paper 2 mein aapke kya hai 12-13 question. In fact, in other questions also this role impact limitation wala aapko dikhai deta hai paper 2 mein jo question aata hai. It can be a policy, even if a policy is designed. Theek hai, koi act aya, rule aya. It has a role, it has an impact and it has certain limitations. You just have to focus on three heads aur isme main aapko bataunga some common heads. ठीक है जो आप इनमें से फिट कर सकते हैं ओके बट ड्यू टू सम प्रेसिंग इशू आई विल नॉट बी एबल टू गो ऑन विद दिस थिंग टुडे सो व्हाट आई एम गोना डू ऑन फ्राइडे यू विल गेट दिस थिंग द रोल इंपैक्ट लिमिटेशन एंड एवरीथिंग फ्राइडे को आपको मिल जाएगा आई विल ट्राई टू डू इट ऑन ट्यूजडे एज वेल यूजुअली मंडे ट्यूजडे एंड फ्राइडे वी हैव डिसाइडेड फॉर this answer writing sessions related to the template. So I'll be doing that. But on Tuesday, I have little doubts whether I'll be able to take the lecture or not, but I'll try. I'll try my best. So Tuesday, koi nahi, to Friday, 100% you'll get the heads. And on Saturday and Sunday, I'll expect everybody to practice some of the question that has been asked. And I'm talking not talking about one question. Theek hai? These three heads are going to help you with at least 14-15 questions. Okay, this is going to be really important for you. So I'll meet you all with my new video and I'll help you to write answers with ease. That was the purpose of answer writing template. Okay, so everyone have a wonderful time. Thank you. Thank you very much.